तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज मैं आ गया हूँ, अचंबा आया हूँ। शोरूम आया बाइक का, हीरो का, अपने बाइक को सर्विसिंग कराने के लिए। तो शोरूम में मेरा गाड़ी लग चुका है। ये देखिए हीरो का शोरूम, ये बैक साइड का व्यू है। ये गाड़ी मेरा वॉश हो रहा है वहाँ अंदर में। और सोनालिका का भी शोरूम है बगल में। ये देखिए कितना सारा नया नया ट्रैक्टर्स लगे हैं। अभी गाड़ी वॉश हो रहा है, उसके बाद गाड़ी की सर्विसिंग होगी। और यहाँ पे देखिए दो कुत्ते यहाँ बंधे हुए हैं। मुझे तो डरा दिया अभी अचानक से। बंधे हुए देखिए, कितना जंजीर है लगा हुआ है। ये लोग देखिए दोनों का। ये देखिए गाड़ी वॉश हो रहा है मेरा यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, मेरा बाइक जा रहा है नीचे, वॉश हो गया। और ये देखिए शोरूम का अंदर में सर्विस सेंटर। तो मेरा गाड़ी लग गया। और ये देखिए, और ये मेरा बाइक सर्विसिंग हो गया फिनिश। देख रहा, पर्ची मिल गया।